हेलो दोस्त, 3 दिन के कंटिन्यूअस मेहनत के बाद आखिरी 20वें आरआरबी पे आ चुके हैं। गुवाहाटी का भी तो अभी रिजल्ट पूरी नहीं हुआ है टाइपिंग टेस्ट वाले, इसलिए गुवाहाटी की तो बात ही नहीं करेंगे। लेकिन अभी इस आरआरबी में हम एक 20वें आरआरबी तिरुवनंतपुरम या त्रिवेंद्रम की बात करेंगे, और या वेंद्रम होगा। तो आरआरबी एनटीपीसी एनालिसिस का बात है, तो यहाँ पे कैंडिडेट यूनिक और डुप्लीकेट कैंडिडेट कितने हैं उसके बारे में बात करेंगे। लोगों का हमेशा सवाल आता है कि कंप्लीट डाटा हमें दे दिया करो, तो हमें तो लगता है कि एक कैंडिडेट एक ही आरआरबी अप्लाई किया है। अगर कोई यूट्यूबर होगा तो हो सकता है वो कंप्लीट डाटा मांगे, लेकिन कोशिश करेंगे कि आपको कम से कम स्क्रीनशॉट में मिल जाए, जिससे आप लिस्ट देख सकें कि कितना कैंडिडेट डुप्लीकेट है और कितना यूनिक कैंडिडेट है। डुप्लीकेट मिल जाएगा तो ओरिजिनल में से घटा देंगे तो अपने आप आपको यूनिक कैंडिडेट मिल जाएगा। तो ये कोशिश रहेगा www.railwaylifeLP.com वेबसाइट पे अपडेट करने का वीडियो के बाद। लेकिन अभी वीडियो में बात सबसे पहले त्रिवेंद्रम का। त्रिवेंद्रम में क्या रहा उसके बारे में, क्या है कंडीशन, बहुत शॉर्ट फॉर्म में। तो त्रिवेंद्रम में देखिए लेवल 6 में कितने लोग क्वालिफाई किए हैं, तो यहाँ पे 2499 लोग हैं। लेवल 2 की टाइपिंग टेस्ट में 323 लोग मात्र हैं, और लेवल 5 की टाइपिंग टेस्ट में 513 लोग हैं। और इन सारे को अगर एक बार कैलकुलेशन के रूप में लाएं और फाइनल डाटा में लाएंगे तो 516 कैंडिडेट आपको डुप्लीकेट इसमें से मिल जाएंगे। यानी यहाँ पे कंडीशन रिवर्स है। रिवर्स ये है कि लेवल 5 का कैंडिडेट लेवल 2 का कैंडिडेट साइको टेस्ट में ज़्यादा है, क्योंकि तो लेवल 5 या लेवल 6 लेवल 2 का पूरा कंडीशन देखेंगे तो कंडीशन देखने के बाद आपको एक चीज़ ही दिखेगा कि कितने कैंडिडेट डुप्लीकेट हैं। तो यहाँ पे रेड से देखिए, यहाँ उल्टा दिखेगा, लेवल 5 में कम दिखेगा और लेवल 6 में यहाँ पे कम दिखेगा, लेवल 5 में ज़्यादा दिखेगा। ऐसा इसलिए कि लेवल 6 का यहाँ पे ज़्यादा कैंडिडेट क्वालिफाई किए हैं। त्रिवेंद्रम में एलपी की जैसा आपका साइको होता है उसी तरह स्टेशन मास्टर का साइको टेस्ट के लिए कैंडिडेट और पोस्ट भी ज़्यादा है, सिंपल सी बात है। तो उल्टा ये कंडीशन दिख रहा है, इधर हमें देखिए वाइट ज़्यादा दिख रहा है, इधर रेड ज़्यादा दिख रहा है। यानी कंडीशन और आरआरबी से यहाँ पे थोड़ा सा रिवर्स है, और रिवर्स है तो आपको समझ में आएगा कि जो टाइपिंग वाले टेस्टों का पोस्ट कम है। और देखिए टाइपिंग वाला टेस्ट यहाँ खत्म हो गया 414 में, यानी 513 कैंडिडेट हैं। और यहाँ पे अगर देखेंगे तो अभी कैंडिडेट 2900 2800 तक चलेगा, यानी 2499 तक चलेगा जो टोटल है, तो वो रेट नहीं दिखेगा। अब इसकी डाटा की बात करते हैं 1 मिनट, तो फिर हमें सारा आरआरबी की भी बात करना है। 1 मिनट शॉर्ट फॉर्म में अगर डाटा की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए 361 यहाँ पे 361 कैंडिडेट हैं जो लेवल 6 और लेवल 5 में कॉमन है। यानी लेवल 6 और लेवल 5 में कॉमन 361, और 115 कैंडिडेट उल्टा आप क्या समझ सकते हैं लेवल 6 से लेवल 2 में है। अगर दोनों का देख लीजिएगा तो दोनों का अगर ये डाटा मैच कर लेंगे तो हो जाएगा 516। टोटल यहाँ क्वालिफाई कैंडिडेट है 3335 जो टाइपिंग टेस्ट और साइको टेस्ट के लिए है। नॉन टाइपिंग के लिए इसमें इंक्लूड डायरेक्टली नहीं किया है, लेकिन कुछ लोग का है लेवल 2 और लेवल 5 में इनडायरेक्टली किया हुआ है, जैसा कि जोड़ने से कैंडिडेट की संख्या हो रही है, लेकिन रेलवे ने कहीं लिखा नहीं है। उसके बाद यूनिक कैंडिडेट की बात करेंगे तो हम 516 घटाएंगे तो 2829 कैंडिडेट है त्रिवेंद्रम में। टोटल पोस्ट 897 है, यानी नॉन टाइपिंग टेस्ट भी यहाँ अच्छी खासी है, और पूरा मिलाएंगे तो यहाँ पे रेशियो बनेगा 3.14 आगे का। और इसमें स्टेशन मास्टर की पोस्ट की बात करेंगे तो स्टेशन मास्टर की पोस्ट 340 की बात है। टाइपिंग वाला देखिए थोड़े थोड़े पोस्ट थे, लेवल 5 में 26 और 39 थे लेवल 2 में। और कुल मिला के कहें तो अभी नॉन टाइपिंग अगर देखेंगे तो ये दोनों मिला दीजिए तो यहाँ 400 होता है, और टोटल यहाँ पोस्ट है 897, यानी 400 इसमें से अगर डायरेक्ट घटा भी दे तो अभी भी 500 पोस्ट है जो नॉन टाइपिंग टाइप पे है, और जिसका अभी इसमें जिक्र नहीं हो रहा है। यानी जो हाईएस्ट वाले कैंडिडेट इधर से होंगे तो हो सकता है ये रेशियो 3.4 वाला कुछ और नीचे आ जाए। तो ये था यहाँ का डिटेल। अब आपसे साथ मैंने बात किया था कि आपको ऑफिशियल डाटा कहाँ से, जो डाटा हमने बना रखा है वो डाउनलोड कर सकते हैं, तो इसको डिस्क्रिप्शन में आपका इसका लिंक मिल जाएगा। लेकिन अभी हम दिखाने के लिए वेबसाइट पे ओपन करेंगे www.railwaylife.com का ये पोस्ट, जिसमें हमने एनटीपीसी का 18 तारीख का रिजल्ट आया था, उसके बारे में हमने पूरा एनालिसिस से डिटेल बनाया था। इस डिटेल का पहला पोस्ट मैंने आज अपडेट कर दिया है ऊपर वाला, जिसमें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में डुप्लीकेट रिजल्ट का यहाँ पे है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे
कितने डुप्लीकेट कितने यूनिक कैंडिडेट हैं उसका एक कॉलम और बॉक्स बना दिया है। समझिएगा, टाइपिंग टेस्ट में कितने क्वालिफाई कैंडिडेट हैं, 1 मिनट यहाँ मिल जाएंगे आपको। टोटल कैंडिडेट साइको टेस्ट में कितने गए हैं, ये लेवल 4 और 6 का मिला के है सिलीगुड़ी और कोलकाता में, और बाकी इसमें लेवल 2 के सामने यहाँ डेट मिलेगा, यानी मतलब एक ही है, कॉमन है, इसको दोनों में नहीं डाटा डाला है, एक ही में डाला है। तो चलिए जल्दी जल्दी चलते हैं। अहमदाबाद के लेवल 5 में 1190 कैंडिडेट आपके टाइपिंग टेस्ट में है, साइको टेस्ट में 2384 कैंडिडेट है, इसमें से 887 कैंडिडेट लेवल 5 में डुप्लीकेट और 241 कैंडिडेट लेवल 4 में डुप्लीकेट, यानी दो टोटल डुप्लीकेट हटा देंगे तो ये संख्या दोनों को मिला दीजिएगा। आप जोड़ेंगे कैसे, इन दोनों को मिला देंगे और इसको घटा देंगे, यानी यहाँ पे आपको जोड़ लगाना है और ये दोनों माइनस लगाना है। तो आपका ये भी एक जोड़ना है, ये भी 3 डाटा जोड़ का है और ये 2 डाटा माइनस का है। आपका रिजल्ट आ जाएगा कि आपके आरआरबी में क्या है। तो आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद आपका अजमेर की बात करेंगे तो अजमेर में ये आपका टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कैंडिडेट है और यहाँ पे आपका साइको टेस्ट वाला क्वालिफाई है, यानी इसको जोड़ दीजिए और ये कैंडिडेट को घटा दीजिए, आपको यूनिक कैंडिडेट मिल जाएगा। और ये वाला कहें तो डुप्लीकेट कैंडिडेट यहाँ पे रिटेन किया हुआ है, यानी 2160 कैंडिडेट और 516 कैंडिडेट डुप्लीकेट है। उसके बाद इलाहाबाद की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको जोड़ लगाना है, यहाँ से यहाँ मैं एग्जैक्ट जोड़ नहीं रहा हूँ, इसमें टाइम लगेगा आपको, और इसको जोड़ देना है आपका साइको टेस्ट का, टाइपिंग टेस्ट का, और इसको माइनस कर देना है, आपका डाटा आ जाएगा, यानी 2500-2600 कैंडिडेट आपके डबल हैं। उसके बाद बंगलौर की बात करेंगे तो बंगलौर में आपको 2339, 1619 और 7200 इतना जोड़ के और इसको माइनस कर लीजिएगा, आपको यूनिक कैंडिडेट यहाँ से मिल जाएगा। इसके बराबर जो रिजल्ट आएगा वो आपका यूनिक कैंडिडेट में आएगा। उसके बाद बंगलौर के बाद भोपाल में देखिए आपको जोड़ना क्या है, 2625 इतना और जोड़ में इतना, अगर इतना जोड़ लेते हैं इसको घटा देंगे तो आपका एक रिजल्ट मिल जाएगा आपके यूनिक कैंडिडेट में। यहाँ पे यानी कह दे कि 800 कुछ लोग डुप्लीकेट हैं, यानी डबल रिपीट हो रहे हैं, डुप्लीकेट नहीं कह सकते, रिपीटेड डुप्लीकेट। उसके बाद भुवनेश्वर में अगर कहें तो ये दोनों जोड़ना है, ये जोड़ना है, ये सारा जोड़ने के बाद एक हटा देंगे तो ये आपके यूनिक कैंडिडेट का रिजल्ट मिल जाएगा। उसके बाद बिलासपुर की बात करेंगे तो इकट्ठा बिलासपुर का यहाँ देख लीजिए 1670, 643 जोड़ 2100 इतने, और बाकी माइनस में 1000, 1100, 1200 कह सकते हैं, 1200 कुछ कैंडिडेट। उसके बाद चंडीगढ़ में आपका डुप्लीकेट संख्या बहुत ज़्यादा है, तो इसको ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे 2087 और 224 है, और यहाँ से अगर ये जोड़ेंगे तो ये भी संख्या अच्छा खासा है। 3 जोड़ लगाने के बाद 2 माइनस लगाएंगे तो ये आपके यूनिक कैंडिडेट आपको मिल जाएंगे। उसके बाद अगला आपका चंडीगढ़ के बाद है आपका चेन्नई की बात कर रहे हैं तो चेन्नई में देखिए यहाँ पे ये तीनों जोड़ दीजिए, तीनों अच्छा खासा संख्या है, डुप्लीकेट में करीब 3600 कैंडिडेट हैं। उसके बाद गोरखपुर में आपका तीनों जोड़ेंगे तो आपको 2500, 3129, 1691, लेकिन यहाँ पे डुप्लीकेट कैंडिडेट करीब 12.5, 13, 1400 है, ये भी एक मायने रखता है। उसके बाद गुवाहाटी की बात करेंगे तो अभी आपका केवल CBAT का रिजल्ट आया है, तो CBAT का डाटा यहाँ मैं नहीं डाला हूँ। टाइपिंग टेस्ट वाला तो अभी एग्जाम होना बाकी है 9 से 12 तक के बीच में। जम्मू की बात कीजिएगा तो जम्मू में आपका जम्मू श्रीनगर में आपका टोटल कैंडिडेटों की संख्या इतना 1062 आपके टाइपिंग टेस्ट में और 1120 टाइपिंग टेस्ट में, इधर लेवल 5 का, इधर लेवल 2 का, इधर साइको टेस्ट का, और इधर में आपके डुप्लीकेट कैंडिडेट 1300 कैंडिडेट डुप्लीकेट है। उसके बाद कोलकाता में अगर देखेंगे तो टाइपिंग टेस्ट में करीब ये वाले कैंडिडेट है 10,000 प्लस में है, और 4274 कैंडिडेट आपके किस में है तो आपके CBAT में दोनों लेवल का मिला दिया हूँ, लेवल 4 और लेवल 5 का, और यहाँ पे डुप्लीकेट कैंडिडेट 3200-3300 है। उसके बाद अगला कहेंगे मालदा का, तो मालदा में आप देखिएगा, मालदा में आपका इतने कैंडिडेट हैं 1190 और 1459, ये टाइपिंग टेस्ट में, और साइको टेस्ट में 1320, लेकिन इसमें साइको टेस्ट के बाद डुप्लीकेट वाले संख्या जो माइनस करना है ये 900 के आसपास है। मुंबई में बात करेंगे तो 11,204 और 5,312 ये टाइपिंग टेस्ट में कैंडिडेट हैं। यहाँ पे आप मुंबई का देख लिए, मुंबई में भी उसी तरीके से आप देख सकते हैं। उसके बाद आप मुजफ्फरपुर की बात करें, मुजफ्फरपुर में देखिए पोस्ट कम है, और पोस्ट कम होने के बाद साइको टेस्ट का 15 पोस्ट के लिए 121 कैंडिडेट है, उसमें से भी
101 कैंडिडेट क्वालिफाई कर गए हैं लेवल 4 और 5 में, यानी यहाँ डुप्लीकेसी और ज़्यादा है। यहाँ पे अगर इसको और इसको जोड़ेंगे और इसको माइनस करेंगे तो रेशियो 2, 2.5, 3 के आसपास बच रहा है। पटना में अगर देखेंगे तो पटना का आपका इतना कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट में करीब कैंडिडेट 33-3400 है और आपका करीब 1322 कैंडिडेट सीबीएटी में है। इसमें से 900 प्लस कैंडिडेट यानी 950 कैंडिडेट आपके दोनों में है। उसके बाद अगर रांची की बात करेंगे तो रांची में अगर टोटल देखिएगा तो यहाँ पे 1725 और 1240 कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट में और प्लस में 1847 रोल नंबर यहाँ पे, और रोल नंबर में से यहाँ देखेंगे तो आपको 9, 2, 11, 12 कर से कम 1200 कैंडिडेट रिपीट के टर्म में है। सिकंदराबाद में देखें तो 3100 यहाँ पे और 1618 प्लस में जोड़ लेंगे और यहाँ पे 6851 सीबीएटी वाला प्लस में जोड़ लेंगे। उसमें से देख सकते हैं आप करीब 28-2900 कैंडिडेट आपके रिपीटेड कैंडिडेट हैं। उसके बाद सिलीगुड़ी की बात करेंगे, सिलीगुड़ी में 414 कैंडिडेट हैं, 417 कैंडिडेट साइको टेस्ट में हैं, उसमें 388 कैंडिडेट रिपीटेड हो गए हैं। यानी यूनिक कैंडिडेट तो सिलीगुड़ी में आपकी कहें तो बहुत कम है सीबीएटी के टर्म में। अगर यहाँ के टर्म में देखिएगा तो थोड़ा ज़्यादा लगेगा आपको, लेकिन ये आपको डिटेल से आप कैलकुलेशन कर लेंगे तो आपको यूनिक कैंडिडेट आपको बराबर में मिल जाएगा। 644 जोड़ 694 जोड़ 17 माइनस 300 माइनस 88 बराबर यूनिक कैंडिडेट आपको निकल के आ जाएगा। उसके बाद त्रिवेंद्रम जो लास्ट आरआरबी अभी हमने वीडियो इसमें भी बनाया है, यहाँ पे 2499 यानी टाइपिंग टेस्ट के बाद यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो पोस्ट है वो आपका स्टेशन मास्टर का है। और स्टेशन मास्टर में अगर देखेंगे तो इसको अगर यहाँ पे डुप्लीकेट में 361 प्लस 185 कैंडिडेट डुप्लीकेट हैं और यहाँ पे ये कैंडिडेट है, यानी यहाँ पे कंडीशन रिवर्स है। साइको टेस्ट से ज़्यादा लेवल 5 और लेवल 2 में कैंडिडेट ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं, यानी कहें तो यहाँ पे कैंडिडेट की संख्या कम है और यहाँ पे ज़्यादा है, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो ये पूरा डिटेल था। आप इसको मैं आपको इसका लिंक दे दूंगा यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं और समझ सकते हैं। और ये वेबसाइट पे है तो लंबा टाइम तक आपको सस्टेन भी करेगा, आपको जब चाहे अपनी इच्छा से देख भी सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।